वाहेगुरु जी। बंद कर चला जा। हाँ जी भाई, गुड मॉर्निंग, की हाल चाल ते सारे दे? तो ये सारे किदा हो? मैं कपड़े सुकने पाके करन लगी सी। अच्छा अच्छा अच्छा, मैं स्टार्ट कर लिया हूँ। तो इतने अरनाज हाँ हस के दिखाई तो अज का थोड़ा जहा व्लॉग थोड़ा लेट स्टार्ट हो रहा। तो अरनाज कौर जी, हाई भाई की मूह कि बना रही अजक अनाज ऐदा करी अनाज करी ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੀ ਜਸਮੀਤ? ਜਸਮੀਤ ਤੂੰ ਕਰੀ, ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਕਰਦੀ ਆ। ਤੂੰ ਕਰੀ, ਤੂੰ ਕਰੀ, ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੀ ਆ? ਕਰੀ ਤਾਂ ਹੀ ਸਿੱਖੀ ਆ। ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬੱਚੇ ਅੱਛੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਿੱਖਣ ਨਾਲ ਸਿੱਖਣ, ਗੰਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਿਖਾਓ ਮਿੰਟ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਖ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਹਨਾ ਵੀ, ਹਨਾ ਵੀ, ਹਨਾ ਵੀ, ਹਨਾ ਯੈਸ ਨਾ? ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਨਾਸ਼ਤਾ ਆਪਾਂ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹਾ ਡੈਡੀ ਕੋਲ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਮਨ ਪੋਜ਼ ਮਾਰ ਕੇ ਬਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪੋਜ਼। ਹਾਂਜੀ ਕੈਮ ਹੋ? ਠੀਕ ਹੋ? ਅੱਜ ਕੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ? ਕਥਾ ਸੁਣ ਰਹੇ। ਅੱਛਾ ਕਥਾ ਸੁਣ ਰਹੇ। ਦਰਦ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰਾਤ ਸਹੀ ਸੀ? ਗੋਲੀ ਖਾ ਲਈ ਸੀ, ਖਾ ਲਈ ਸੀ ਪੇਨ ਕਿਲਰ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ। ਤੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਹਲੇ ਪੇਨ ਥੋੜੀਆਂ ਬੋੜੀਆਂ ਦੇਖੋ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹੀ ਆ। ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਠੀਕ ਹੋਣ ਲੱਗਦੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਸ 'ਤੇ ਪੇਨ ਤਾਂ ਹੋਣੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਟਾਈਮ ਲੱਗਣਾ ਹੀ ਲੱਗਣਾ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਕਮਰਾ ਕੁਮਰੇ ਨੂੰ ਵੀ ਸੈਟਅਪ ਸੁਟਅਪ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਅਤੇ ਅਰਨਾਸ ਕੌਰ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਸਾਰਾ ਤੇਲ ਗੇਰਤਾ ਸੀ, ਇਹ ਪੂਰਾ ਮਸਾਜ ਸਾਡੇ ਬੈੱਡ 'ਤੇ ਗਿਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਵੀ ਮਿਲਾ ਲਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ ਮੰਮੀ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਬੋਲੋ ਤੁਸੀਂ? ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਇੱਦਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੋਲੀ ਆ, ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ ਜ਼ੁਕਾਮ ਕਰਕੇ। ਤੇ ਕੀ ਕੱਢੋ ਆਵਾਜ਼ ਹੁਣ, ਬੋਲਾ ਸੇਲ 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 50 ਰੁਪਏ ਦੋ ਸੂਟ। ਹਾਂ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਨਾ, ਹੁਣੇ ਦੇਖੋ ਹੁਣੇ ਸੇ ਦੋ ਸੂਟ। ਹਾਂ ਰਹੀ ਕੀ ਹਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਹਾਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕਰੋ ਦੋਨੋਂ ਆ ਜੋੜ ਕੇ। ਹਾਂ ਸਿਖਾਇਆ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਾਂ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਿਖਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਿਖਾਇਆ। ਚਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਮੰਮੀ ਮੇਰੀ ਬੈਗ ਉਸ ਚਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਲੰਬੀ ਲੰਬੀ। ਹਾਂ ਆ ਜਾ ਅੰਦਰ, ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ। ਨਵੇਂ ਡੱਬਿਆਂ ਦਾ ਹਾਲ ਦੇਖੋ ਕਿੱਥੇ ਤੋਂ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚਾਏ ਨੇ ਆਪਣੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮੂਹਰਤ ਕੱਢ ਲਓ, ਪਾ ਲਓ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਛ। ਹਾਂਜੀ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਆਦਾਬ, ਨਮਸਤੇ, ਸ਼ਬਾ ਖੈਰ। ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਮਮੀ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕਿਚਨ ਦਾ ਕੰਮ ਨਿਬੇੜ ਲਿਆ ਸਾਰਾ ਮੰਮੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਕੱਪੜੇ ਦਾ ਕੰਮ ਨਿਬੇੜ ਰਹੀ ਸੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਸਾਫ਼ ਸਫਾਈ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਦੀਦੀ ਆ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਆਉਂਦਾ, ਕਦੀ 11 ਵਜੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅੱਜ ਪੌਣੇ ਇੱਕ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਪਰਸੋਂ ਵੀ ਇਹੀ ਸੀਗਾ, ਪਰਸੋਂ ਲੇਟ ਆਏ, ਕੱਲ੍ਹ ਜਲਦੀ ਆ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਲੇਟ ਹੋ ਗਏ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਡੱਬੇ ਲਿਆਏ ਸੀ ਨਾ, ਦੇਖੋ ਅਨਾਜ ਨੇ ਕਿੱਦਾਂ ਖੇਰੂ ਖੇਰੂ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਆ। ਅਨਾਜ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਾਂਭ ਲੈਣੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਂਭ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਲੈਣੇ ਸੀਗੇ, ਬਟ ਪਰਸੋਂ ਹੀ ਸਾਂਭ ਲੈਣੇ ਸੀਗੇ, ਬਟ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਚੋਟ ਲੱਗ ਗਈ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਸੋ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਂਭ ਲੈਣੇ ਆ ਅਤੇ ਉੱਪਰ ਟਿਕਾ ਦੇਣੇ ਆ, ਔਰ ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ ਇਹ ਰੈਕ ਤਿੰਨੋ ਜਿਹਾ ਨਾ ਵਾਲੇ ਇਹ ਸਾਫ਼ ਸੁਥਰੇ ਕਰ ਦੇਣੇ ਹੈ ਮੰਮੀ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਸਪੈਸ਼ਲ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ, ਮਤਲਬ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੋਊਗੀ ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਵਲੌਗ ਦੇਖੋਗੇ। ਆਪਾਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਰੈਸਿਪੀ ਵੀਡੀਓ ਔਰ ਰੈਸਿਪੀ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਨਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਨਵਰਾਤਰੀ ਦੀ ਥਾਲੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ, ਕਿ ਨਵਰਾਤਰੀ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਈਜ਼ਲੀ ਕਰ ਪੂਰੀ ਥਾਲੀ ਕਿੱਦਾਂ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਿਹੜੇ ਵਰਤ ਰੱਖਦੇ ਆ, ਕੰਜਕਾਂ ਆਪਾਂ ਵੀ ਬਿਠਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਾਂ ਵਰਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ। ਮੰਮੀ ਪਹਿਲੇ ਰੱਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਹੁਣ ਮੰਮੀ ਨੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਮੰਮੀ ਕੰਜਕਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੂਜਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਨਵਰਾਤਰੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਥਾਲੀ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਰੈਸਪੀ ਚੈਨਲ 'ਤੇ, ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ। ਕਿਆ ਹੁਆ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਛੱਡਦੀ ਬੈਠਾ ਕੇ ਨਾ ਫੋਨ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਕੇ ਕੰਨ ਗਾਣਾ ਸੁਣਨਾ ਨੱਚਣਾ ਕਹਿੰਦੀ। ਨਚਾਓ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ, ਗਾਣੇ ਲਾਓ ਪਾਪਾ, ਗਾਣੇ ਲਾਓ ਪਾਪਾ ਨੇ ਤੇਰੇ ਨੇ ਸਪੀਕਰ ਛੱਤ ਤੇ ਛੱਡ ਕੇ ਖਰਾਬ ਕਰਤਾ ਛੋਟਾ, ਹੁਣ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਧੂਤਰੂ ਚਲਾਓ ਤੇ ਅੱਧਿਆਂ ਦਾ ਘਰ 'ਚ ਸਿਰ ਦਰਦ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਦਾਂ ਵੱਧਦੀਆਂ ਚੀਕਾਂ, ਫਿਰ ਦੇਖ ਮੰਮੀ ਫੜ ਕੇ ਘੇਰਾ ਪੈ ਗਿਆ ਮੰਮੀ ਨੂੰ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਲਾ ਕੰਮ 'ਤੇ, ਫਿਰ ਮਿਲਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅਤੇ ਡੈਡੀ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਬਹਿ ਕੇ ਫੋਨ ਚਲਾ ਰਹੇ ਆ, ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਹੁਣ ਉੱਟੇ ਨੇ। ਅਰਨਾਸ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਖਲੇਰਾ ਸਮਝੋ ਪਿਆ, ਇਹਦਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਸਹੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ।
हाँ जी फिर इन्ने के डब्बे आप सेम सेम आ सारे देखो टका दिते हैं जो कि वधिया लग रहा हूँ सेम सेम डब्बे जो उपर का जो है रहा है बाकी क्लीन करना रहा तो ऐ करन तो बाद दीदी आ गए थे उन्होंने झाड़ू पोछा किया फिर इन्हू नवाया इन तैयार किया कि इन्हें हूँ चपेड़ भी खाधी है डांट भी खाधी है क्योंकि बिना मतलब जिद कर रही थी रो रही थी सो बच्चे की कभी बिना मतलब की जिद नहीं मननी चाहिए ठीक है जिथे तक मननी चाहिए उतों तक मनो जितों तक मतलब कहना ना सिर तो पानी निकल जाए फिर उत्तर बच्चे डांटना भी पैंता एक थप्पड़ लाना भी पैंता सो उही अरनास नाल होया ते हुन जो है आप भी नहा तो के रेडी हो जाने फिर आप लंच लुंच रेडी करना है फिर आप नवरात्रि की थाली भी बनानी है सो रेडी शेडी होके फिर आप मिलते आप जी है ना नवरात्रि की स्पैशल थाली बनाने तो पहले आज जो बनाया देखो मसाला पाओ कैसे बने इन्होंने खाया बहुत स्वाद है मम्मी कसम इतने स्वाद है ना और इतने लाइट है पूछो ही मत मजा आ गया खाओ साडा जरा प्रमोशन कर दी जाए देखियो जा के मैं कादी रहे प्रमोशन करनी मैं गरीब बंदा मैं कहूं मम्मी खाओ बना के देखो खा के रेसिपी देखो जा के चैनल पे हां सब्सक्राइब बाद में करो पहले तुसी ये देखो जा के बड़े एंड बने हां फिर देख के सब्सक्राइब भी करें बाद में कर लियो और करियो जरूर तो इस तो बाद आपां बनावांगे नवरात्रि स्पैशल थाली जो तुहानू ऑलरेडी पोस्ट करती हुई है जिदा मैं पहले भी दस्सिया सीगा तो देखियो सब्सक्राइब करो तो चलता ही रहेगा खा लो लाइट हैगा खा लो इसके बाद शाम को आपको नवरात्रि की स्पेशल थाली व्रत वाली खिलाएंगे रब ने बहुत सोना दिमाग दिता जो तुम कुकिंग का चैनल खोल बोलती नहीं खा लो लाइट ही है जीरो वाट का लोड फिर तुम नवरात्रि की थाली पेश करांगे शामी ठीक है चलो हुण ना की है पाओ साडे मुक गया जिन्ने पाओ सी आपां मसाला पाओ बना लिया रेसिपी बनाती तुहाडे लई ते हुण जिहड़ा आपां ब्रैड ते बनावांगे ब्रैड पाओ ब्रैड मसाला पाओ जो मर्जी कह लो ओनू ओ खावांगे टन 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 आ देखो जी साडी नवरात्रि स्पैशल वर्तां लई थाली हो गई है रेडी आपां बनाए आलू तरी वाले शाही पनीर नवरात्रियां वाला व्रत वाला अपना जीरे वाले आलू ए खीरा ते एप्पल वाला सैलड ए सवांग दे चौलां दी खीर ते कुट्टू दे आटे दी रोटी किन्ना सही लग रहा ना देखन सो इहदी रेसिपी आ चुकी है कुट्टू दे आटे वगैरह हाँ मैं पहले खाधी हुई है सो इहदी रेसिपी आ चुकी है गाइज जरूर देखियो ढेर सारा प्यार दियो ते बहुत ज़्यादा मेहनत की आपां नूं डेढ़ घंटा हो गया किचन च मम्मी और मैनू खड़े नूं ते डेढ़ घंटा लग के इन्नियां तीन सब्जियां फिर खीर फिर रोटी बनाना ईजी तो नहीं है बट चलो बंदे नू करना आ सो ढेर सारा प्यार दियो उस चैनल ते सबसक्राइब भी करो इस वीडियो नू भी और सारी वीडियो नू प्यार दियो ते हुण आपां खा लिए ते फिर आपां अगे कंटिन्यू करते हां की पैरी उत्ते की करन गए सी हां पापा ते आ गए तुसी उपर की करन गए सी आ जा थल्ले फटाफट चला चलो उतर थल्ले चल अंदर चल बैठा नहीं है चल अंदर वेलकम सरदार जी मैं कर रही है पापा दस रहे हैं पापा नवरात्रि थाली की रेसिपी पाई ना होदा इन्ने मिनट जिन्ने भी आया हां जी खा लो हां जो मैं अरुद पापा नु कॉर्नफ्लेक्स पाके दिते किन्ने मेनू भी पाके दियो बोलो बर्गर खाना हां अज आप कुछ खास शूट नहीं किया क्योंकि तबीयत नहीं ठीक सी थोड़ा जा फिर रेसिपी बनाने च भी बिजी सी तामी नहीं हो पाया ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਅੱਜ ਹਰਜੀ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਟ੍ਰੈਜੇਡੀ ਹੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਾ ਅੱਜ ਹਰਜੀ ਨਾਲ ਫਰਾਡ ਹੁੰਦੇ ਬਚ ਗਏ ਉਹਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰਜੀ ਦੱਸੂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਤੇ 15,000 ਦਾ ਫਰਾਡ ਹੋਣਾ ਸੀ ਹਰਜੀ ਨਾਲ ਜੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਸਤਰਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਸਤਰਕ ਉਹ ਤੇ ਸੀ ਟਾਈਮ ਉਹ ਤੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਤਾਂ ਜੋ ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਹਰਜੀ ਦੱਸੇਗਾ ਤੂੰ ਬਸ ਐ ਦੱਸ सब चला जाता 15,000 पहले उस तो बाद जो कुछ भी चला
बड़ा सोना डायलॉग आया, कहता मेरे अकाउंट च नहीं आई नहीं। ये तो बहुत ही बढ़िया बात है। वो बेचारा स्कैम करने वाला ही शौक, नीले रंग का एंटीना देखो और या पीछे स्कैम करण वाला ही शौक हो जाएगा। सोचो किसी के अकाउंट जीरो बैलेंस होवे, स्कैम करण वाला स्कैम करण जावे। मैं फोन आया, अकाउंट फोन आया मेनू, सर मैं कहा हां जी, आपका ना एसबीआई का जो क्रेडिट कार्ड है, मैं कहा हां जी, वो ना सर रिन्यू बन रहा है। मैं कहा अच्छा, तो उसके आप लास्ट के 4 डिजिट बताएंगे। मैं सीधे बोला, मैं कहा साले मेरा तो एसबीआई में अकाउंट ना क्रेडिट कार्ड कुछ भी नहीं, उन्हें फोन ही करता, गला कटन का भी टाइम नहीं देता। अजकल स्कैम बहुत होता, तो किदा किदा की कुछ है ना, आप आके दसूगा जो थले आया थोड़ी देर चुपर आ जाएगा, फिर उसकी जुबानी हम सुनेंगे उसकी कहानी। वाह हमने सुनी उसकी जुबानी उसकी कहानी, कहानी कैसे बचे हम फ्रॉड से। हाँ, ये हुई ना बात। वाह वाह, किन्नी सोहनी लग रही है। अरु ऐदा दिखाई मूं अनास, केड्डा वड्डा चश्मा पाया तू पुत। हाँ भाई क्या हाल है तेरा, की दिखा रहा है? हाँ भाई अरे आप पेटीएम ते हमें आंदा आंदा देख। हाँ आंदा ते देख हमें, लेकिन चिकू हमें नहीं, वो पूरा लंबा चार्ट आंदा है। हाँ ठीक है, हमें आंदा आंदा पेटीएम ते कर दिखा। फुल मसाले ला के दसन वाला इंसान है, मैं तुम्हें दिखाना। देखो मैं रोशनी बता दना, क्लैरिटी पूरी आनी चाहिए, नहीं रहनी चाहिए। मैं उस दिन पंप तक किया एवं आंदा। हाँ एवं आंदा, ठीक है ना। मैं फोन आया, हाँ देख हुशियार दे कि नहीं, पहले कहना हैलो शर्मा जी बोल रहा हूँ पहचाना, कहना शर्मा जी कर आ रहे भाई साहब, शर्मा जी आपके पास आया तो था मैं, ऐसा कौन शर्मा जी मैंने नहीं पहचाना, तो फिर मैंने गैस मारा, उम्मीद हिंदी बोलन दिया ही। ते कहंदा उस तो बाद मैं भी की, मैं क्या आया कोई होएगा, मैं क्या 2 मिनट बाद चेता ही जांदा, मैं क्या हांजी हांजी बोलो बोलो, पर आपसे एक काम था। है भाभी? मैं क्या क्या काम था? कह रहा ये एक भैया है, ये ना मेरे को पेमेंट कर रहा है, मेरा UPI नहीं चल रहा, पेटीएम वगैरह नहीं चल रहा, ठीक है तो मैं आपके अकाउंट में पेमेंट डलवा देता हूँ, ठीक है तो आप मैं आऊँगा आपका, पहले मेरे को पहले पूछता जब ये सब बात होगी ना, पहले पूछता कहाँ हो आप, मैं कहा दुकान पे, दुकान से हिंट मिल गई, ठीक है है मम्मी। फिर कहता कि एक काम करो, मैं आपके अकाउंट में पेमेंट डलवाता हूँ, फिर आपके पास दुकान पे आता हूँ आपकी, आपसे ले जाऊँगा मैं पैसे, आप अपने पास रख लेना, ठीक है। मैं बोलिया यार, मैं तू है कौन भाई, मैं पहचानिया नहीं तेनू, तू पैसे दे पवा रहे हैं पर तू है कौन है, ठीक है। वो कहिंदा ओले चलो छोड़ा छोड़ो, नहीं पहचाना तो मैं दुकान पे आई रहूं, पहचान जाओगे, चल ठीक है। ते ना उन्नी देर ना आवे आ मैसेज आ गया, दूसरे बंदे फोन देता, करा आपका पेटीएम वेटीएम इसी नंबर पर चलता है, मैंने कहा हाँ इसी नंबर पर चलता है, आ मैसेज आ गया, Go order is requesting payment of ₹15,000, pay your bank account link on your Paytm app now, ना ऐ लिंक आ गया, Paytm लिख के पूरा दोबारा एक बार जो आ देख लो भाई, ऐ देख लो अद्दा होता, ठीक है आगे अद्दा आ गया, ठीक है। हां मैं ऐप खोल लिया, हां आवे हां मैं ऐप खोल लिया ना, हां चक ले लाइट अब बंद करी जांदी है लास्ट, हां मैं खोल लिया ते ना इथे लिखे आवे UPI ट्रांसफर आया लिखे आया, अच्छा ठीक है। ते मैं गया यार तू कहना UPI कीता, मैं कहा UPI ते मेरे अकाउंट नाल है, मैं कहा जे तू पैसे पाए ते मेरे अकाउंट जाने चाहिए है, मैं कहा मैसेज ते आया नहीं, कहना नहीं नहीं आप की ना UPI ID के अंदर आए हैं, Paytm खोलो वहां से जाके ना उसको एक्सेप्ट करो आपके अकाउंट में आ जाएंगे। मैं Paytm खोलिया ऊपर लिखे आ रहा, ठीक है मैं उन्होंने किया उसे पे नाउ लिखे आ रहा 15,000, ठीक है मैं पढ़िया, मैं कहा यार इतने तो लिखे आ रहा है कि तू मैं पे कर रहे हैं, यू आर पेइंग 15,000 rupees गो ऑर्डर, मैं कहा मैं क्यों पे करा, कह रहा नहीं नहीं भाई साहब ये आप पे करोगे ना तो आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे, मैंने कहा ऐसे कैसे आ जाएंगे,
जब मैं पे कर रहा हूँ ना, मैं कहा तूने कराया, तू मेरे अकाउंट से पाया है, मैं कहा तू मेरी दुकान पे आ जा, तू मेनू जानता ना, मैं कहा दुकान पे आ जा। तेरा रुको मैं आपको स्क्रीन शॉट भेजता हूँ। जैसे ही उन्हें मैंने व्हाट्सएप से स्क्रीन शॉट भेजा, आवे जैसे तुम दिखाया मैं पहला आवला, जब उन्हें भेजा ना स्क्रीन शॉट है ना, मैं उन्होंने बोलिया मैं कहा यार फेक पेटीएम है, ठीक है, उन्हें नाल ही फोन करता करो। कुल मिला के हरजी भाई साहब का हो गया आज बचा, नहीं तो 15,000 उड़ जाना सी। किन्ने प्यार दा पूरी देखिया ए टू जेड तो लेके एंड तक दसिया, ते चीज तो तुसी सारे भी सेफ रहयो। तेनु किया बी अवेयर रहयो, एटीएम चलाना नवा नवा सिक्के लगदे है, मकसद ही आई सीगा अगर तां जदा फोन आंदा ते अवेयर रहयो। शेयर की करना है तुसी, कुछ करो ही ना, फोन आंदा ना गाला कटो गंदिया गंदिया, मैं ते रह गया तू रह गया गाला कटन दो। हरजी बेचारा किन्ना भरिया होगा ना उस टाइम, गाला गुला कड़न मौका मिल रहा है, लेकिन मिल रहा काम कर रहे हैं, काम करते फोन चकिया मैं कहे गड्डी वाला तेरी गड्डी ही, मैं कहा यार ये होएगा अच्छी गई दसी जरा तू घर वाला नाम लेनी है क्यों तेरी कुड़ी भी लेनी है। ए देखो अपनी चड्डी ले आके कैमरे पे मारी है, इधर आ चड्डी पड़ी बोल सासरीकाल दोबारा बोली सासरीकाल सीख गया सासरीकाल बोलने लग गई हूं थोड़ा थोड़ा सासरीकाल कहनी आ गई है चाची काल अरु बोल चाचा वाओ के चाचा वाओ के चाचा वाओ दो तीन वर्ड बिल्कुल साफ बोल लेता मतलब ना जेडे लंबे लंबे सेंटेंस है ना वो बोलना सीख सासरीकाल कैसे जा रहे हो अच्छा जा रहे हो सोन जा रहे हो दादी को टाटा पापा हाँ अरु जा रही है उन्हें अरु पानी भी दे जा नहीं वो पानी दे जा पानी ऐदा नहीं कट के फ्लाइंग वाली की हाँ जी फिर अरनास चली गई पापा मम्मी उन्होंने कोल ते डैडी दी भी थोड़ा जा जो फर्क है डैडी नू तो दर्द में थोड़ा ज़्यादा आराम उन्होंने मिल चुका हूँ कहते हैं टिकते नहीं बस तुरते कभी बाहर न तुरते कभी अंदर नाले जरा हरजी ना फ्रॉड होने तो बचा हो गया ना तो सारा वो चीज़ सारी तुम दस एको रीज़न सी कि तुम सारे जन इस चीज़ तो पहले ही पता लग जाए कि एवं फ्रॉड चल रहा है कॉपी आती है डुप्लीकेट बिल्कुल सर किसी मुद्दा बना लेंगे है बहुत कुछ अजकल दुनिया लग रही है पुठे कामों वाल ध्यान दे इनू सीधे कामों वाल कोई देता नहीं है ना तो इस चीज़ तो तुम सारे बच के रहे हो ਤੇ ਬਾਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸੌਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਬਲੌਗ ਦਾ ਐਂਡ ਕਰਦੇ ਆ ਤੇ ਇਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਓ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਿਓ ਇੰਸਟਾ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰਿਓ ਤੇ ਮਿਲਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰਨਿੰਗ ਨੈਕਸਟ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਬਲੌਗ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਮਿਲਦੇ ਬਾਏ ਟਾਟਾ।